नमस्ते दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं सोया चिली। उन लोगों के लिए जो नॉनवेज नहीं खाते पर फील पूरा चिकन वाला चाहिए। पहले इन बेचारी सोया को गर्म पानी में डुबा, जब तक ये फूल के मम्मी के गुस्से जैसी। इनका सारा गुस्सा और पानी निचोड़ लो। इसमें डालो थोड़ा मिर्ची, नमक, कॉर्नफ्लावर। इन्हें इतनी अच्छे से मिक्स करो जैसे रिश्तेदार आपकी लाइफ में घुलने मिलने की कोशिश करते हैं। अब बारी है इनको तेल में नहलाने की। इन्हें तब तक फ्राई करो जब तक ये थोड़ा टाइट ना हो जाए। देखो शक्ल से ये तो अभी से टेस्टी लग रहे हैं। अब असली तमाशा शुरू। कढ़ाई में डालो प्याज, मिर्ची। इन्हें बस हल्का सा डराना है, पूरा पकाना नहीं है। थोड़ा तो क्रंची बनता है ना। अब डालो सारे सॉस, सोया सॉस और थोड़ा सा केचप इसके लिए, बिल्कुल मेरी तरह। थोड़ी सी कॉर्नफ्लावर की स्लरी डालो ताकि ग्रेवी थिक हो। सोया चंक्स को ग्रेवी में डालो और क्विक मिक्स करो और टड़ा, हमारी देसी चाइनीज सोया चिली तैयार है। इतनी मस्त कि पड़ोसी भी खुशबू से घर आ जाए। चलो मैं चली खाने। आप लोग वीडियो को लाइक करो वरना आपकी चिली नहीं बनेगी। बाय बाय।